हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कुकिंग विद संगीता। आज की हमारी रेसिपी है पूरी। आज हम पूरी बनाना देखेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर करीब 250 ग्राम आटा ले लिया है। आटे में हम घी मिला देंगे। घी मिलाने से हमारी पूरियाँ थोड़ी खस्ता बनेंगी। आटे और घी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, हमने आटे और घी को अच्छी तरह से यहाँ पर मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। हमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। पानी डालते जाएंगे और आटे को मिलाते जाएंगे। एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, क्योंकि हम पूड़ी का आटा बना रहे हैं जो कि सख्त होना चाहिए। यहाँ हमने अच्छे से मिलाकर इसे गूंदकर हम इसे तैयार कर लेंगे। हमारा पूड़ी का आटा तैयार हो गया है। देखिए कितना सख्त है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे। सेट होने के बाद हम इसमें से छोटी छोटी लोइयां बनाएंगे और उन्हें दबाकर गोल आकार दे देंगे। तब तक हम कढ़ाई में तेल गरम होने रख देते हैं और उसके बाद हम जब तक हमारा तेल गरम होगा तब तक हम अपनी पूड़ियाँ बेल लेंगे। तो चलिए अब हम अपनी पूड़ियाँ बेल लेते हैं। यहाँ हम अपनी गोल गोल पतली पतली पूड़ियाँ बेलेंगे। ध्यान रखना है कि हमारी पूड़ी कहीं बीच में से मोटी या साइड से मोटी ना रहे, वो एक बराबर बेलनी चाहिए। पूड़ी को बेलने के बाद हम उसे तेल में डालेंगे। पहले हमें चेक कर लेना है कि तेल एकदम गर्म हो। गर्म तेल में पूड़ी डालते ही वो एकदम से फूल जाएंगी। अगर तेल गर्म नहीं होगा तो पूड़ियों को फूलने में दिक्कत होगी, वो चपटी बन जाएंगी। तो फूली हुई पूड़ियाँ बनाने के लिए हम एकदम गर्म तेल में पूड़ी को डालेंगे। उसे अलट पलट के दोनों तरफ से सुनहरा रंग होने तक भूनेंगे। इसके बाद हम इसे निकाल के अलग रख लेंगे। देखिए किस तरह फूली फूली पूड़ियाँ बनी हैं हमारी।